जुहार कदम ढी आज ए डे 5 सबुदिन लेखे दुकान आसली कि बाहर और भीतर के साफ सफाई कर सारा पदे मुझे एखेन गोटे कस्टमर आईफोन 13 पासवर्ड अनलॉक करवार लगी नहीं आसीछन तो चलो आस रिपेयर करमा रिपेयर करूत्री बेले गोटे सैमसंग कीपैड मोबाइल आसी डेड अच्छे तो चलो इताके डायग्नोस्ट करमा डायग्नोस कर सारा पर जना पड़ा कि चार्जिंग पिन प्रॉब्लम अच्छे तो चलो आस इता चार्जिंग पिन के चेंज करमा आउ जड़े लेडीज आसीछन ग्लास आ कवर नहीं के तो चलो तांके ग्लास आ कवर दमा आईफोन जो पासवर्ड अनलॉक करवार लगी बहुत टाइम लगसी केते बेले सर्वर डाउन जासी तो केते बेले फोन डिटेक्ट नहीं करे आ फाइनली आईफोन 13 जो पासवर्ड अनलॉक हो गला तुमने देखि पाउथबो यदि कहारी भी मोबाइल किछि प्रॉब्लम अछि हम शॉप ने के नहीं कि आस एड्रेस है कोलमडी चौक इंडिकेस एटीएम साइड रे साहू मोबाइल रिपेयर।